तेरे बिना दिल नहीं लगता, हाँ तेरे बिना दिल नहीं लगता, तू ही मेरी है जिंदगी, तू ही मेरी है हर खुशी। हाय ये मेरे आम, इनके बिना तो सच में मेरी कोई जिंदगी नहीं। आम की खुशबू कितनी अच्छी है, ओए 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 मजा आ जाएगा खाकर। मुंह में पानी आ रहा है, जल्दी से तोड़ लेती हूँ, फिर मैं उसी जगह खाऊंगी जहाँ मेरा मन करता है खाने का हमेशा। ऐसा कहकर चुड़ैल टोकरी में कुछ आम रखकर रेल पटरी की ओर जा पहुंचती है और वहां बैठकर आम चूस चूस कर खाती है। आह मजा आ गया, ये आम नहीं जाने मेरी, कितनी सुकून से इसे मैं खाना चाहती थी लेकिन मैं खा नहीं पाई। पर मरने के बाद तो अब आम ही आम है, यही आम खाऊंगी। कितनी खुली हवा आती है और इस ट्रेन की पटरी पर बैठने में जो मजा है वो तो किसी और जगह है ही नहीं। जल्दी आम खा ली, पता चले ट्रेन आ रही हो। चुड़ैल मजे से ट्रेन की पटरी पर बैठकर आम खा रही थी, तभी वहां तेज रफ्तार में ट्रेन आ रही थी। ये देखकर चुड़ैल कहती है, मेरे आम भी खत्म नहीं हुए और ये ट्रेन आ गई। आम तो मैं यही खाऊंगी रेल की पटरी पर बैठकर, चाहे मुझे ट्रेन को या इसमें बैठे लोगों को गायब क्यों ना करना पड़े। अभी बताती हूँ। ऐसा कहकर एक हाथ से आम खाकर दूसरे हाथ से वो ऐसा जादू करती है कि चलती हुई ट्रेन अचानक से रुक जाती है। वो जितना ट्रेन ड्राइवर ट्रेन आगे बढ़ाने की कोशिश करता है मगर नहीं बढ़ा पाता। तभी टीटी और ड्राइवर कहते हैं, अरे महेश ये क्या हो रहा है, जरा देखो, इतनी कोशिश कर रहा हूँ पर ट्रेन चल रही है, ऐसा खैरियत तो है ना। रुको रुको मैं उतर कर चेक करता हूँ। जैसे ये कहकर टीटी पटरी पर जाता है तो चुड़ैल को देखता है और कहता है,